ये 4 कलर्स हमारे खराटे को हमेशा के लिए क्योर कर सकते हैं और साथ ही साथ ये थ्रोट और नोज की ब्लॉकेज को भी दूर कर सकते हैं। बोथ स्मॉल फिंगर फर्स्ट जॉइंट डार्क ब्लू कलर डार्क ब्लू ट्रायंगल बनाएं। लेफ्ट मिडिल फिंगर फर्स्ट जॉइंट रेड कलर रेड ट्रायंगल बनाएं। राइट रिंग फिंगर फर्स्ट जॉइंट ऑरेंज कलर ऑरेंज ट्रायंगल बनाएं और राइट इंडेक्स फिंगर फर्स्ट जॉइंट येलो कलर और येलो ट्रायंगल बनाएं। ऐसे ही यूनिक और इंटरेस्टिंग कलर ट्रीटमेंट के लिए हमारे पेज को फॉलो करें।